आज के इस ब्लॉग में हमारे पास एक रूबिक्स क्यूब, और इस ब्लॉग में हम करने वाले हैं रूबिक्स क्यूब चैलेंज। मतलब जो कोई भी, हम दोनों में से जो कोई भी इस रूबिक्स क्यूब को पहले सॉल्व कर लेगा वो विनर होगा, और विनर को एक प्राइज मिलेगा जो कि सिर्फ मम्मी को पता है। तो चलिए शुरू करते हैं। 3, 2, 1, 0। हो गया सॉल्व। 2 मिनट 21 सेकेंड्स में मैंने ये पूरा सॉल्व कर दिया। तो अब देखते हैं कि पर्व कितनी देर में सॉल्व कर पाता है, और अगर पर्व ने मेरे से जल्दी कर दिया सॉल्व तो पर्व जीत जाएगा, और अगर पर्व ने मेरे से देर में किया तो पर्व हार जाएगा। तो अब देखते हैं पर्व की चांस। तो 3, 2, 1। गाइस पर्व ने भी सॉल्व कर दिया, लेकिन पर्व ने थोड़ा देर में किया। 2 मिनट 40 सेकेंड्स में पर्व ने सॉल्व किया, लेकिन मैंने पर्व से जल्दी कर दिया था। तो रूल्स के अकॉर्डिंग मैं आज का विनर हूँ, और अब प्राइज मिलेगा। प्राइज देखते हैं क्या मिलेगा। तो मम्मी प्राइज क्या है? आपने देखा कि बच्चों ने रूबिक्स क्यूब चैलेंज आपके सामने किया, सो एंड लास्ट में आके पार्थ जीत चुका है। तो पार्थ विनर है, इसलिए अब इन बच्चों को देती हूँ मैं स्माइलीज। और ये हो गई है बच्चा पार्टीज के लिए स्माइली रेडी। आओ बच्चा पार्टी। गाइस आज के इस ब्लॉग में बस इतना ही। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट ब्लॉग में। पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अब नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।